माल सेल नहीं हो रहा है, अगर आपके पास माल तैयार है तो आप किसी टाइम भी कॉल करो, आपका माल सारा खरीद लेंगे। 10 खरगोश से काम चालू कर लो, 10 से करते हैं, लेकिन प्रॉपर टाइम देना पड़ेगा। लाइव स्टॉक की खासियत यह है कि आपको टाइम देना पड़ेगा। तो एक सैलरी के तौर पे 50 से 60 हजार रुपए तक की बचत। 3 लाख रुपए में 10 खरगोश का? जी नहीं, 10 खरगोश नहीं, 10 यूनिट। 10 यूनिट, एक यूनिट में कितने खरगोश? 10 खरगोश होते हैं। तरह मान लो आप खेत में भी देखते हो खरगोश, उसको हम घर में नहीं रख सकते, उस पर जुर्म भी है। रैबिट फार्मिंग ऐसी चीज है रैबिट कि हर महीने बच्चा दे रहा है। हर महीने का खर्चा अगर 10 से करोगे 30,000 में स्टार्ट हो जाएगा। 30,000 में। इनमें कौन कौन सी नस्ल होती है सर, पहले ये बताइए। 6 ब्रीड हैं जो भारत सरकार द्वारा प्रमाणित। आज आपके लिए लेके आए हैं रैबिट फार्मिंग की वीडियो। रैबिट फार्मिंग की A to Z जानकारी देंगे इस वीडियो में कि किस तरह से आप रैबिट फार्मिंग कर सकते हो, कौन कौन सी इसमें नस्ल होती है, कहाँ पे आप मार्केट कर सकते हो, क्या इसमें सरकारी सब्सिडी है, कितनी इसमें आपको लागत मिलेगी। तो मिलवाते हैं किसान भाई से जिन्होंने ये फार्म स्टार्ट कर रखा है। तो राम राम जी। राम राम जी। राम। तो सबसे पहले अपना परिचय दे दीजिए। मेरा नाम दीपक है, मैं आस्था रैबिट फार्मिंग कंपनी चलाता हूँ, जींद हरियाणा। तो सर जैसे अब सभी लोगों ने देखा होगा अभी पहले वाली वीडियो में सर ने 17 साल पहले रैबिट फार्मिंग शौकिया तौर पे 2 खरगोश से स्टार्ट किया था, और आज जब मार्केट वगैरह में दिक्कत आई, यहाँ पे आस पड़ोस में नहीं था, तो धीरे धीरे एक कंपनी बनाई जी। तो सर कंपनी बनाए पीछे क्या मोटिव था सभी किसान भाइयों को? कंपनी बनाने का मोटिव ये था, देखो मैं बता रहा हूँ कि भाई हमने एक शौक के तौर पे काम किया था भाई, एक शुरुआत में फार्मर के तौर पे और शौक के तौर पे काम किया था। ठीक है सर। हमें प्रोडक्शन तैयार कर ली, और प्रोडक्शन तैयार करके वो सेल कहाँ करनी है उस टाइम ये नहीं पता था। ठीक है। हमें जो दिक्कतें आई हम उस दिक्कतों को दूर करना चाह रहे थे। और दूसरी चीज़ है कि रैबिट फार्मिंग ऐसी चीज़ है रैबिट कि हर महीने बच्चा दे रहा है। हर महीने बच्चा दे रहा है कि हम ये चाह रहे थे कि हम तो इससे मुनाफा कमा ही रहे हैं कि भाई हमारे साथ लोग जुड़ के और भी मुनाफा कमा पाए। और फार्मिंग सिर्फ खेती से छोड़ के और पोल्ट्री और ये इन चीज़ों का तो हमारे यहाँ फार्मिंग होती है। हाँ भाई इनसे साथ इससे भी जुड़े, रैबिट फार्मिंग से तो भी जैसे अभी देख ये यहाँ पे अपने खरगोश है, इनमें कौन कौन सी नस्ल होती है सर, पहले ये बताइए। 6 ब्रीड हैं जो भारत सरकार द्वारा प्रमाणित है। ठीक है सर, कौन कौन सी हैं वो? न्यूजीलैंड व्हाइट है, सोवी चिचला है, ग्रेन जेट है, ब्लैक ब्राउन है, डच है। ये नस्लें क्या है भारत सरकार द्वारा प्रमाणित है, इन्हीं को हम रख सकते हैं। जिस तरह मान लो आप खेत में भी देखते हो खरगोश, उसको हम घर में नहीं रख सकते, उस पर जुर्म भी है। ठीक है सर, वो नहीं रखना चाहिए घर में। जैसे अभी अपने पास फिलहाल कौन कौन सी है? 6 की 6? मेरे पास 6 की 6 ब्रीड है। और जैसे लेके आए अपने 6 ले आए, इनके कोई रेट में फर्क है या नहीं? रेट में कोई फर्क नहीं है, किसी के साथ किसी की भी क्रॉसिंग करा दो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है सर। सेम वेट गेन करते हैं, सेम नस्ल है तकरीबन। सेम नस्ल है। जैसे अभी 6 नस्ल है ये जी, इनमें खान पीने में कोई फर्क है या नहीं? नस्ल कोई का क्या फर्क फर्क नहीं, है? कोई फर्क नहीं, थोड़ा कलर का फर्क है, बस बाकी कलर का सेम चीजें खा सकते हैं, सेम ग्रोथ करते हैं। एक ही 6 नस्ल। तो सर जैसे शुरुआत कर दी किसी किसान भाई ने, कोई छोटे लेवल से करे, 50 खरगोश मान के चलो। मैं कह रहा हूँ 50 नहीं, वो 10 खरगोश से काम चालू कर लो, 10 से कर दे, लेकिन प्रॉपर टाइम देना पड़ेगा। लाइव स्टॉक की खासियत यह है कि आपको टाइम देना पड़ेगा। टाइम देना पड़ेगा। अगर थोड़ा भी आप अगर ध्यान भटका दोगे तो उनकी मोडलिटी हो जाएगी, उसमें आपको नुकसान होगा। जैसे 10 खरगोश से कह रहे हो आप, पर पीस का क्या रेट चल रहा है अभी फिलहाल? अभी पर पीस का आपका 2,000 रुपये रेट है। बाकी क्या है कि भाई उसमें जालियाँ है, पिंजरे हैं, वो ये कटोरियाँ हैं, फीडर बॉक्स है, सारी चीज कंप्लीट ले तो उसका रेट अलग पड़ता है। ठीक है। 10 जो भी जानकारी लेनी है वो कॉल करके जानकारी भी ले सकता है। मतलब लगभग कितना खर्चा आ जाता है अगर स्टार्टिंग करे कोई भाई? देखो अगर प्रॉपर तरीके से अगर आप बिजनेस करना चाह रहे हैं तो कम से कम एक आपका प्रोजेक्ट पूरा जो कंप्लीट देते हैं 10 यूनिट का, तो उसका 3 लाख रुपए खर्चा आता है। पिंजरा, ट्रांसपोर्ट, कटोरिया, फीडर बॉक्स, मेडिसिन, ट्रेनिंग, बाईबैक एग्रीमेंट, सारी चीज कंप्लीट। 3 लाख रुपए में 10 खरगोश का? जी नहीं, 10 खरगोश नहीं, 10 यूनिट। 10 यूनिट, एक यूनिट में कितने खरगोश? 10 खरगोश होते हैं एक यूनिट में। मतलब 100 खरगोश का 3 लाख का जी। इसमें आपका एग्रीमेंट भी होगा भाई, सारी चीज। सर मार्केटिंग भी करवा देंगे आपकी अगर कल को मार्केट में। बिल्कुल मार्केटिंग में, क्योंकि सर को ये परेशानी देखी है, और वही देखो भाई सीधी सी बात है, बाहर का कोई आता है वो आपके ये थोड़ा बहुत 2 पैसे ले आप सोचते हो, अलग बात है, लेकिन आपके अंदर का कोई किसान भाई अगर इन परेशानियों को देखता है, वो उसके ऊपर काम कर रहा है, तो कहीं ना कहीं आपका फायदा जरूर होगा। बिल्कुल। तो और मैं तो कह रहा हूँ कि रैबिट फार्मिंग में अगर आपने किसी और कंपनी से भी अगर काम कर रखा है और आपका माल सेल नहीं हो रहा है, अगर आपके पास माल तैयार है तो आप किसी टाइम भी कॉल करो, आपका माल सारा खरीद लेंगे। तो सर जैसे ये तैयार हो गया अपना, कितना टाइम में तैयार हो जाता है एक पीस? एक पीस लगभग आप 3 महीने का जो टाइम लगता है, 1.5 kg का वेट गेन कर लेते हैं। 1.5 kg का हमने एग्रीमेंट कर रखा है, माल खरीद लेते हैं। 1.5 kg का है, और इसको तैयार करने में कितना मतलब तैयार हो गया अपना?
1.5 kg का वेट गेन होगा, कितना खर्च आता है? इसको तैयार करने में अगर हरा चारा भी आप प्रॉपर दे रहे हो तो नो लगा लो आपका 120 से और 130 रुपये तक का सारा खर्चा आ जाए, जिसमें बिजली और पानी सारा कंप्लीट है, मतलब आपका लेबर का भी कंप्लीट है। लेबर, ट्रांसपोर्ट, जैसे कहीं पे आने जाने का तो ट्रांसपोर्ट आपका है ही नहीं, वो तो कंपनी एग्रीमेंट कर रही है, हमारी कंपनी एग्रीमेंट करती है, ट्रांसपोर्ट खुद है। ठीक है सर। जैसे लेबर का हो गया, लाइट वगैरह सारा मैनेजमेंट, लेबर का, लाइट का, बिजली का, मैनेजमेंट का जो खर्चा है जो आपका फार्म का, वो खर्चा बता रहा हूँ सारा एक पे 150 रुपये का पड़ेगा जी। और आप जैसे तैयार कर दिया, तैयार करने के बाद एक कॉन्ट्रैक्ट पे उठा लिया जी, तो ओवरऑल कितना कमा लेता किसान? एक किसान की जो कमाई बताऊं तो अगर प्रॉपर तरीके से अगर काम करता है एक फार्मर और 10 यूनिट से करता है, ठीक है, तो एक सैलरी के तौर पे 50 से 60 हज़ार रुपये तक की बचत आराम से कर सकता है। उसको किसी का पास नौकरी करने की जरूरत करने की जरूरत नहीं है। और जैसे इसमें क्या किन किन बातों का ध्यान रखना पड़ता है? जैसे अभी गर्मी है, आपने साइड से पर्दे लगा दिए, देखो मेरी साइड के पर्दे लगे हुए हैं, और इनमें पानी का छिड़काव कर दिया, 3 टाइम आप पानी डालो क्योंकि प्यास बहुत लगती है। ठीक है सर। देखो खाना 2 टाइम ही चलेगा, लेकिन पानी आपका प्रॉपर चलना चाहिए। और सर्दी में किन बातों का ध्यान? सर्दी में क्या है कि दूसरे जो ऐसे बिना जो अंदर हवा नहीं आ पाए ऐसे तरपाल लग जाते हैं। ठीक है सर। अंदर कोई भट्टी लगाने की जरूरत नहीं है, जिस तरह पोल्ट्री में भट्टी लगाते हैं, हाँ। वो भट्टी लगाने की जरूरत नहीं है। और जैसे अपन टेम्परेचर का हो गया, अगर कोई बीमारी वगैरह आ जाती है, कोई नॉर्मल बीमारियां हैं, कोई मैं बताऊं, पहली बात बता देता हूँ, एनिमल में है, एनिमल में वैसे बीमारियां कम आती है, ठीक है, हल्की फुल्की बीमारियां हैं, और उसकी मेडिसिन है जो हम वुमेन बॉडी पे चलती है ना, जो मेडिसिन वही तकरीबन यूज होती है। ठीक है सर। और जैसे अपने और भी आप हरियाणा में देखा होगा, पोल्ट्री के कर रहे हैं कुछ भाई, कुछ हैचरी के कर रहे हैं, हमारे उनसे ये बिजनेस कोई भाई करेगा तो कैसा है ये बताइए? मैं बता देता हूँ, देखो पोल्ट्री आप फार्म के अंदर खड़े हो, कितनी स्मेल है ये बताओ पहले। स्मेल तो भाई नाम मात्र है, मतलब ये तो भाई सीधी सी बात है, कोई ये होगा तो थोड़ी बहुत तो पहली चीज तो स्मेल, दूसरी चीज क्या है कि देखो बर्ड की तरह इनमें बीमारियां नहीं आती। हाँ, कि भाई एक से और दूसरों में बीमारी फैल जाएगी, वो चीजें नहीं है। अगर एक में दिक्कत तो एक को ही मेडिसिन देने की जरूरत है। अच्छा, वो मतलब जैसे पोल्ट्री फार्मर के लिए सबसे बढ़िया चीज तो यही है। हाँ भाई एक से दूसरों में बीमारी नहीं फैल रही, जिस तरह हम घर में गाय भैंस पालते हैं ना, उस तरीके से है। अच्छा सर। हाँ। उसमें जैसे भाई कहीं आप कल को कहो कि हमारे वो हो रहा है थोड़ा बहुत, तो ये जैसे बाथरूम होगा और होगा तो थोड़ी बहुत तो बदबू होगी इस कामों में। अगर बदबू करो मानोगे तो बिजनेस नहीं हो पाएगा आपका। देखो नाम मात्र तो देखो हल्की, हाँ। तो इतने जानवर हैं तो उनकी स्मेल तो हल्की तो होगी। लेकिन आप फार्म के अंदर खड़े हो, आप पोल्ट्री फार्म के अंदर नहीं खड़े हो पाओगे। हाँ, ये कह नहीं सकते कि भाई बदबू आ रही है, बहुत मतलब बढ़िया वाला काम है, अच्छा खासा काम है। ओवरऑल जैसे सरकारी नौकरी को फेल कर रहा है, 50 रुपये आपके महीने का कॉस्ट आ रहा है एक को तैयार करने में, और ये किस किस कामों में जाते हैं सर? जैसे मीट पर्पस से कई चीजें हैं, देखो रिसर्च सेंटरों में जा रहा है, रिसर्च में जा रहा है, सारा अभी एग्रीमेंट भी था। अच्छा सर। लेकिन वो आचार संहिता के यहाँ कैंसिल हो गया, 31 तारीख का एग्रीमेंट था, अब आगे जो डेट आएगी वो बता भी देंगे। और जिस तरह आपका पेट शॉप पे जाता है, घरों में पालने के लिए लोग लेके जाते हैं, कटिंग में जाता है, होटलों में यूज होता है, और कई चीज़ों में यूज हो रहा है। ठीक है सर। तो ओवरऑल मतलब बहुत बढ़िया काम है ये। बिल्कुल। और जैसे सर आपने वहाँ पे मुर्गे दिखाई दे रहे हैं, क्या मुर्गे भी रखे हैं? कई बार नहीं, मुर्गे नहीं रख रखे, कई बार क्या होता है कि भाई रैबिट नीचे थोड़ा फीड गिरा देते हैं, ठीक है, और नीचे कोई कीड़ा कांडा ना हो इस चक्कर में देसी छोड़ रखे हैं, कुछ एक है, ज़्यादा नहीं है। तो उसमें कुछ है लग रहा है, क्योंकि देसी तो ऐसा बोला देसी है, देसी क्या है, नीचे की सफाई कर देता है, बाकी हाँ। ये चीज़ है को मतलब हाँ, वो भी ज़्यादा नहीं रख रखे। अच्छा, बस वो शौकिया तौर पे मान के चलो, और कि भाई इनका नीचे का जो नीचे कोई कीड़ा कांडा ना हो उसके लिए साफ सफाई ये करते चले जाए, ये फीड गिरा देते कई बार रैबिट। तो भाई इस तरह से अगर आपको भी रैबिट फार्मिंग में इंटरेस्ट हो, मतलब करना हो, साथ में पार्ट टाइम के तौर पर भी कर सकते हो, क्योंकि सुबह शाम 2 टाइम खाना देना और नाम मात्र खर्च है। अगर 100 पीस से स्टार्ट करोगे तब आपका 3 लाख का खर्चा, अगर 10 से करोगे 30,000 में स्टार्ट हो जाएगा। 30,000 में। और किसी भाई को करना हो तो कंपनी में कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सर की लोकेशन और फ़ोन नंबर बताना सर। एक लोकेशन में मेरा है जींद हरियाणा, और आपका चौधरी रणबीर सिंह यूनिवर्सिटी है उसकी बैक साइड में पड़ता है। आस्था रैबिट फार्मिंग हमारा यूट्यूब चैनल भी है, और वो लोकेशन अगर आप गूगल पे भी चेक करोगे आस्था रैबिट फार्मिंग, आपको लोकेशन भी मिलेगी और वेबसाइट भी मिलेगी। तो सर से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, और वीडियो अच्छी लगे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।